बड़ी खबर आ रही है जम्मू कश्मीर में भूकंप के झटके। सुबह 8:35 पर जम्मू कश्मीर में 3.5 तीव्रता का भूकंप आया। यह भूकंप जम्मू कश्मीर के 33.36 नॉर्थ अक्षांश और 76.65 ईस्ट देशांतर पर आया। खबरों के अनुसार भूकंप के झटके कुछ सेकंड तक महसूस किए गए, जिसे लोग सहम गए। भूकंप के झटके ज्यादा तीव्र नहीं थे, इसलिए कोई नुकसान की खबर नहीं मिली है। यह भूकंप कश्मीर के उस इलाके में आया जहां पहले भी भूकंप आते रहे हैं। भूकंप के बाद विशेषज्ञों ने इलाके में आगे भी भूकंप आने की संभावना जताई है। लोगों से अपील की गई है कि वे सावधान रहें और सुरक्षा नियमों का पालन करें। दोस्तों, कुछ समय बाद फिर मिलेंगे नए खबरों के साथ। जय हिंद, जय भारत।